बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी जुम्मा या अभी जुम्मा पढ़ चले अभी और चलो अभी खाएंगे जुम्मा भी। अभी जुम्मा पार का वक्त भी अभी पढ़ना अभी देख दो अभी जुम्मा पार खाएंगे दोस्तों। अभी जुम्मा पर अभी जुम्मा 2:30 बजे जुम्मा पढ़िंदा अभी जुम्मा पढ़ चले अभी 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 जुम्मा सब अभी पे चले जुम्मा पढ़ अभी जुम्मा पार के बाद वीडियो पर खाएंगे जुम्मा पार कभी अभी और भी काम करेंगे अभी खाएंगे दोस्तों। अभी शाम तक वीडियो चलती अभी खाएंगे दोस्तों। चलो लाने भाई अभी जुम्मा पढ़ चले भाई अभी जुम्मे में सीधी को अभी अभी जुम्मा पढ़ चले अभी और जब जुम्मा पढ़ते हैं अभी भाई चले जुम्मा पढ़ो अभी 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 जुम्मा पढ़ चले दोस्तों। अभी सीधी को पढ़ लिया अभी मिश्री तो अभी वीडियो खाएंगे अभी जुम्मा पढ़ चले दोस्तों। अभी खाएं मैं जुम्मा पार का सीधी जो अभी जुम्मा पढ़ी गया अभी मैं घर चले जाऊँ अभी नवी वीडियो पर अभी अकेला काम किया उस काम अभी गोश्त भी अभी खाने गए अभी जुम्मे अभी जुम्मा पार का आया हूँ आप जुम्मा पार का आया हूँ अभी जुम्मा अभी गुरगोश भी खाएंगे। ये देखो ये भी गुरगोश भी है अभी रखे हुआ है ये भी गुरगोश भी है अभी बखे आए अभी छान पाएगा अभी अभी गुरगोश भी है चिट्टा अभी खाकी है काले खराकी है अभी देखो अभी ये चीज़ बैठे है इसे खुड्डा च भी अभी अभी और भी है अभी और भी गुरगोश भी रखे हुए है अभी और भी खाएंगे। ये देखो अभी ये पीली गुरगोशी है अभी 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 है और भी ये खाएंगे अभी इस भी है अभी चिड़ी है एक खली रह गई है अभी ये चढ़ा भी चिड़ी उठ गई है अभी चढ़ा है गला अभी बाहर पा गया अभी बाहर अभी शाम पाया में रखी हुई है अभी खाएंगे अभी सील भी है कुकुर भी ये देखो अभी है मुर्गी है अभी देसी और बर्गा है लांगा अभी देसी है अभी हर भी खाएंगे दोस्तों। अभी ये मुर्गी भी है सील टीचर बच्चा भी कटाया अभी उस तो भी ये देखो अभी है और जोड़ी है घरदी और घरदी नहीं है ये मोल है या कुकड़ी वड्डी अभी ये मोल है वड्डी कुकड़ी अभी ये धीस है अभी ये माँ या और माँ से और धीस लाल धीस है अभी ये टीचर बच्चा कटाए वाह अभी इस कुकड़ी थले कटाया पली थले अभी ये थले अंडे रखे हुए अंडे खराब हो गए ये वारी वारी टक दे भी तो माँ भी एक ही अंडे तो बंद रहा है 3 टीचर बच्चे मर गया है अभी 3 एक घली बच्ची टिच घली बच्ची है और टिच भी है टिच कुकड़ी भी है और माँ है ये वड्डी कुकड़ी है और पट्टी घर दी और भी टिच इस कुकड़ी थले कटाई है और भी है अभी टिच भी खराई है और भी अच्छी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों। अभी अभी आया हूँ बाहर अभी मुर्गी में खानी है अभी सट बनाया हुआ नवा अभी और भी खाएंगे दोस्तों। अभी और सट भी खाया हुआ ये भी और खाना है दोस्तों। अभी है अभी मुर्गी भी रखी हुई है अभी सट भी बनाया हुआ अभी देखो ये देखो अभी मुर्गी भी है अभी सील कुकड़ी भी रखी है अभी कली हो दिया अभी मुर्गी रखी है देश कुकुर भी रखे हुआ मुर्गी भी रखी हुई है मुर्गा भी रखे हुआ सील भी रखी हुई कुकड़ी अभी मुर्गी है अभी ये देखो अभी है छोटा ये मुर्गा है ये देखो अपने सट भी बनाया हुआ नवा सारा सट बनाया हुआ अपना अभी धोप सब अभी छाम बनाएंगे अभी चांदी भी लाई हुई है अभी वो भी लाएंगे चांद भी अभी सट बनाया हुआ अभी ये मुर्गी भी रखी है अभी सील कुकड़ी है ये देखो अपने दोस्त अभी है अभी बिजली का कम करने पे है अभी भी ठीक है करने पे अपने लाइवा ये लगी हुआ बिजली ठीक करने अभी गुरगोश भी रखे हुआ है कोठी चे अभी मुर्गी के घर भी है कब जहाज भी सेट बनाया हुआ अपने देखो ये मोटर वाला काम है हाँ पे अभी मोटर भी बिजली नहीं होनी पई अभी ठीक करने पे है बिजली ठीक करने पे अभी कम लगा था। ये देखो अपने ए देखो
अली साहब अपनी वीडियो बनाने पे अपनी शादी। अभी देखो ये देखो अभी मुर्गी भी रखी है अभी शादी अपनी। ये देखो अपनी कान कान करे भी अपनी जा पड़ोसी अपनी। और भी अच्छी वीडियो लगा अलाई भी लेकर आ। अभी मामू साहब लबड़ा से मैं चले आऊँ। अभी मामू साहब बहुत हो गए दुनिया चले गया। अभी मैं चल दूँ। अभी मैं फाता खड़ा अभी आएंगे दोस्त। अभी मामू साहब को चले गया। अभी दुआ कर फाता अभी कलमा अभी परसा अभी खाएँ। अभी तबार को मैं अपनी मामी को साहब कॉल अपड़ाया मामू साहब को कि बड़ा उथे मैं पढ़ाए। अभी दोस्तों अभी देखो अभी साहब है अभी लबड़ा है मामू साहब दी अभी मामे साहब दी। अभी वो दुनिया से चले गए। अभी ये लबड़ा तो बाद भी खाएंगे दोस्तों। अभी आज कितनी है ये देखो कितनी है। अभी दोस्ती थी है तितरी अभी खाएंगे दोस्त। अभी तितरी है अभी बाहर लेकर आए हुए हैं। अभी तितरी अभी आज मैं चल वीडियो पर खाने दोस्तों। अभी वीडियो है भाई दोस्तों वीडियो खाने पर दोस्तों। अभी दोस्त अभी तितरी है अभी इसमें बाहर आया हूँ। अभी तो अभी छोर भी छड़ते पे है। दोस्तों अभी मैच खेलते पे ना तो अभी मैच ही है अभी खाएंगे। ये देखो दोस्तों अभी मैच खेलते पे ये देखो अभी मैं भी खेलते पे अभी दोस्तों अभी मैच भी खेलते पे अभी देखो ये देखो अभी दातक भी खेलते पे अभी मैच भी ये थाली खेलते पे ये थाली अभी देखो अभी नेट भी खेलते पे अभी दोस्तों अभी मैट भी खेलते पे अभी खाएंगे दोस्तों। अभी शाम पे गई है अभी मैं चलूँ घर साहब। अभी देखो मैं भी चलूँ घर भाई। अभी मैं शाम पे गई है अभी हेरा पड़ा अभी हो गए छः टाइम हो गया शामिल हो गया बांगा मिल गई जो अभी मैं चलूँ घर शाम पे गई अभी। ये देखो मैं भी चला घर। अभी देखो मैं अभी घर चले गए अभी चले आए अभी अभी छोड़ छेड़ते पास चलो मैं भी छेड़ गया। अभी मैं लट वीडियो बनाई गई है अभी छोड़ा वीडियो खाई है मैच भी खेलते पाए अभी खाई है अभी तितरी है अभी खाई। अभी मैं चले घर। ये मुर्गी में डकनियाँ है अभी मुर्गी में रखनी है अभी शाम पानी पिया है अभी मुर्गी में डकनी है और बहुत में दाना पाना है। अभी सारा मुर्गी भी रखी है और मैं डकना है अभी उन्हें खाएंगे।
अभी मैं कुकनी रखने पे अभी शाम पै गया। अभी शाम पै गई है। अभी वीडियो अभी देखो अभी शाम पै गई। अभी बुर्गी रखनी है चलो अभी खाएंगे दोस्तों। अभी बुर्गी रखनी है। ये देखो ये देखो ये मुर्गी है। अभी मुर्गी खाएंगे। अभी देखो अभी बच्चा अभी शाम पै गई है। अभी मुर्गी रखनी है। ये देखो ये शाम पै गई है। अभी मुर्गी रखी है। ये देखो ये देखो अभी मुर्गी रखने पे अभी दोस्तों ये शाम पै गई है। अभी शाम पै गई है। ये देखो अभी शाम पै गई। अभी कुकनी मुर्गियाँ रख रही है। अभी खरगोश भी रख छोड़े है। अभी रखी पे है। अभी कुकनी रख रही है। ये देखो ये मुर्गियाँ अभी खाएंगे दोस्तों। ये रख रहे हैं मुर्गी भी। अभी शाम पै गई है। अभी शाम पै गई है। ये देखो अभी गोश्त भी रख छोड़ा है। गोश्त भी रख छोड़ा है। अभी रख अभी शाम पै गई है। अभी शाम पै गई है। अभी देखो दोस्तों अभी शाम पै गई है। आप हेड़ा भर गया। अभी 7:30 होने वाले टाइम में 20 मिनट रह गया। अभी शाम पे वीडियो अभी है। अभी रात है। अभी वीडियो खान पे दोस्तों। अभी तो अभी करते चली गया। अभी शुरू में कौन अभी है सामने अभी शाम पे गई है। अभी अपने अभी बुर्गी में डक छोड़ी है। गोश भी डक छोड़ा है। अभी शाम पे गई। अभी रेड़ा है सामने दिखता। अभी रात है। अभी देखो अभी शाम पै गई। अभी देखो अभी शाम पै गई। अभी रेड़ा भरता है। अभी लाइट पड़ी है। अभी अच्छी लग गया। सिलाई भी कराए सिलाई भी कराए चालों मारे सिलाई भी नहीं की तो मारे सिलाई चालों सिलाई भी कराए चालों मारे सिलाई भी कराए। अभी नहीं अच्छी वीडियो लग गया लाइक भी कराए सिलाई भी कराए लाफ शेयर भी कराए।